सुना आपने? सुना? That's the sound of hula gibbon. Species of monkey. मंकी जैसा ही दिखता है, इस तरह का आवाज़ निकालता है। ये एरिया जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मैहाव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो यहाँ पे इस तरह का वाइल्ड एनिमल का आवाज़ सुनाई देता है, वाइल्ड बर्ड्स का आवाज़ सुनाई मिलता है यहाँ पे रोज़। अभी फिर से सुनाऊंगी मैं आपको, इंतज़ार करना पड़ेगा। सुना? बैकग्राउंड में सुन रहे हो ना? वहाँ पहाड़ों में है, जंगल है, वहाँ घना जंगल है, वहाँ से आवाज़ आ रहा है।